بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، لا أعبد في الكون إلا الله ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. وأكلم ربي خمسا، أطهر بدني بصلاة، بوضوئي، بركوعي، بخشوعي دوما ألقى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، نحمد ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني
فهما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا وَمَسَاكِنُ تَرْزَوْنَهَا أَحَبَّ إِلَيْكُم مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ وَجِهَادٍ فِي سَبِيلِهِ فتربصوا حتى يأتي الله بأمره
والله لا يهدي القوم الفاسقين سامعین محترم اللہ مالک العلام ذوالجلال والاکرام دی پر رحمت کتاب دے وچوں جس مقام عظیم شان نو میں اس وقت تلاوت کیتا ہے پہلے اس مقام دی پہچان فرما لینا اے مقام عالی شان اللہ رب رحمان دے مقدس قرآن دا دسواں پارا سورت دا نام سورہ توبہ سپارے دا رکو نواں اور سورت دا رکو تیسرا اس مقام عظیم شان نو میرے اور تہاڈے خالق و مالک نے آمینہ دلال پیکر حسن و جمال صاحب شرف و کمال پیغمبر بے مثال خواجہ بدر و حنین جد الحسن والحسین امام القبلتین شفیع المذنبین رحمت للعالمین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی تے مدینہ منورہ وچ نازل فرمایا اللہ والو اج دے اس عظیم شان خطبہ جمعہ دے اندر انشاء اللہ الرحمن پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم دے اونا فداکارا اونا وفادارا دا تذکرہ کرنا چاہنا جنا پیغمبر علیہ الصلات والسلام دی ذات تو آپ دی بات تو اپنا تن من دھن قربان کیتا حضرات دنیا تے رہ کے کوئی بندہ گواہی دیندا ہے شہادت دا معنی گواہی دینا کوئی انسان اپنے قلم دے نال لکھ کر کے گواہی دیندا ہے کوئی بندہ اپنی زبان تو گواہی دیندا ہے اور کچھ ایسے بھی لوگ نے جڑے اللہ دے رستے دے اندر اپنا گلا کٹوا کر کے اپنا خون بہا کے اللہ دے رستے دے اندر گواہی پیش کر دے نے حضرات جس مقام عظیم و شان نو میں تلاوت کیتا ہے ذرا ایدی الفاظ وال غور کر لے آجے اور اپنے دل و دماغ نو قرآن دے نور نل منور کر کے لے جایا جے آواز دیئے مولا فرمان دے نے اے میرے محبوب پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سونیا اعلان کر دیو اللہ جی کی اعلان کر دے ہاں فرمایا کہہ دیو کل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم اے سونے اپنی زبان نبوت تو اعلان کر دیو او لوگو میرے آقا علی صلات و سلام دی زبان کیڑی جیدے بارے اللہ نے قرآن دی اندر ہی اعلان کر دیتا ہے
अल्लाह फरमांदे ने वन नजमी इज़ा हवा मा अज़ल्ला साहिबुकुम व मा गवा व मा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा। अल्लाह फरमाते ने दुनिया दे लोगो मेरा पैगंबर उन्नी देर तक गल नहीं करता जब तलक मैं रब वही नहीं भेज देंदा। और बाबा साधी गल बड़ी प्यारी कर गया, आंदा की है, आंदा मुस्तफा हर गिज ना गुफते ता ना गुफते जिब्राईल, मुस्तफा हर गिज ना गुफते ता ना गुफते जिब्राईल, जिब्राईल हर गिज ना गुफते ता ना गुफते किरदगार। फरमांदे ने ओ दुनिया दियो लोगो मेरा पैगंबर उन्नी देर तक गल नहीं करता जब तलक रब असमाना तो जिबरील नहीं भेज देंदा। ते एक पंजाबी वाला गल बड़ी प्यारी कर गया, आंदा सुना जिस किसी ने कलामे मुहम्मद, और सुना जिस किसी में कलामे मुहम्मद हुआ जानो दिल से गुलामे मुहम्मद, है कुरान में मौजूद फरमा खुदा का कलामे खुदा है कलामे मुहम्मद। ते फरमांदे की ने हुआ है ई न होगा मुयसर किसी को बुलंद इस कदर है मुकामे मुहम्मद, सर और दिल जू मते हैं खुशी से लबों पे जब आता है नामे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह फरमांदे ने सोने ऐलान कर दियो कुल इनका ना आबा उकुम, दुनिया कायनात दियो लोगो एक पासे तुहाडे अबाओ अजदाद होन व अबना उकुम एक पासे तुहाडे बेटियां ते बेटे होन, ओ दुनिया कायनात दी अंदर जिंदगी बसर करन वाले हो व इखवानुकुम एक पासे तुहाडे पैना ते पाई होन व अजवाजुकुम एक पासे तुहाडियां बीवियां होन व आशीरतुकुम एक पासे तुहाडा कुंबा कबीला बरादरी शरीका होए व अमवालुनिक तरफ तुमुहा व तिजारतुम तक शौना कसा अदहा। अल्लाह फरमांदे ने एक पासे तुहाडा माल दौलत होवे एक पासे तुहाडी तिजारत ते सौदागरी होवे, ओ लोगो जिदे नुकसान दे कोलो तुसी डरदे हो एक पासे तुहाडी ओ तिजारत होवे व मसाकिनु तरजौना एक पासे तुहाडे मकान होन कोठियां बिल्डगा जिन्हां दे अंदर तुसी रहना पसंद करदे हो, व मसाकिनु तरजौना अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिहि व जिहादिन फी सबीलिहि। अल्लाह फरमांदे ने ए बेटे ते बेटियां तुहाडे अबाओ अजदाद ए तुहाडे पैना ते भाई तुहाडियां बीवियां ए तुहाडा माल दौलत तुहाडी तिजारत ते सौदागरी ए तुहाडे मकान सब कुछ एक पासे वे, उधरो दूसरी तरफ एक अल्लाह है एक अल्लाह दा रसूल है व जिहादिन फी सबीलिहि एक पासे जिहाद दा रस्ता है, ओ दुनिया दे अंदर जिंदगी बसर करन वाले हो इस गल दा जवाब ते देओ ना कि आ तुसी लोग उन्हां चीज़ां दे नाल ज़्यादा प्यार करोगे या अल्लाह दे नाल उहदे महबूब पैगंबर अली सलातु व सलाम दे नाल या अल्लाह दे रस्ते दे अंदर जिहाद करन दे नाल ज़्यादा प्यार करोगे। अल्लाह फरमांदे ने जे दुनिया दियां चीज़ां नाल ज़्यादा प्यार करोगे
ओ लोगो फिर अल्लाह दा पैगाम नोट कर लो। अल्लाह फरमांदे ने फाता रब्बसू इंतजार कर जे अल्लाह वालों आन वाली अजमैशा का इंतजार कर जे वल्लाह दिल कौमल अल्लाह फरमाते ने अल्लाह फास कौम कदी भी हिदायत नहीं देंदे। वो कौन लोग ने जिन्होंने अल्लाह के रस्ते दे अंदर ना अपना घर बार वेख्या ना अपनी औलाद वेखी है ना अपने बीवी बच्चे वेखे ने। जिस वक्त जिहाद की आवाज़ आई वो लोग जिहाद के रस्ते ते निकल गए। जिस वक्त मेरे अकाली सलाम की हुरमत ते हमला होया और ना लोगों ने अपना सुकून छड़ दिता। जिस वक्त अल्लाह दी तौहीद दे मुकाबले दे अंदर शिरक दी बात आई ओ लोग मैदाना दे अंदर निकल गए। ए मेरे आका अली सलातु वस्सलाम मैदान उहद दे अंदर मौजूद ने। मेरे आका अली सलाम दे दंदान मुबारक शहीद कर दिते गए और मेरे आका ने लोहे का खोद अपने सर ते पहने है। जड़ा जंग लड़न लग्या जड़ा लिबास हरब पाया जांदा है लोहे का खोद मेरे आका ने अपने सर दे उत्ते पहने है। ते एक बदबख्त ने आ करके सर दे उत्ते तलवार का वार किया। ये लोहे दे खोद दियां कड़ियां मेरे आका अली सलाम दे सर पाक विच कुस जांदियां ने। ते मेरे आका अली सलातु वस्सलाम बेहोश हो करके एक घड़े दे अंदर गिर गए। उधरों एक जालम ने यह अफवाह फैला दिती आंदा है ओ लोगो मैं मुसलमाना दे नबी नू शहीद कर आया वा। एक खबर चलदी चलदी मदीने दे दर्रो दीवार तक पहुँचती है। एक खबर पहुँचदियाँ ने उधरों एक माई दिनार कबीले दी ए अपने कबीले विचों निकलती है। डिगदी है ते फेर उठ पैंदी है डिगदी है ते फेर उठ पैंदी है। अगों एक मिलन वाला मिलदा आंदे अम्मा किधर जा रही है आंदियां ने मैनू ऐ करके इतलावां मिलियां ने कि मैदान ने जंग दे अंदर मेरे आका अली सलाम नू शहीद कर दिता गया। वो आंदे नहीं अम्मा ये खबर गलत है ये इतला गलत है। हाँ उस मैदान ने जंग दे अंदर तेरे खामद नू शहीद कर दिता गया। ये माई इन्ना लीला पढ़ती पढ़ती अगे बढ़ती जा रही है। अगे एक फिर मिलने वाला मिलता है अम्मा किधर जा रही है आंदियां ने मैनू ए इतलावां मिलियां ने कि मैदान ने जंग दे अंदर जगां दे पीर अली सलाम नू शहीद कर दिता गया। वो अगो जवाब देंदा आंदा नहीं अम्मा आका अली सलातु वस्सलाम जख्मी जरूर ने मगर आका बकायदे हयात ने। हाँ उस मैदान जंग दे अंदर तेरे बाप नू शहीद कर दिता गया। ए माई इन्ना लीला पढ़ती पढ़ती अगे बढ़ती जा रही जे अगे एक फेर मिलन वाला मिलदा अम्मा किधर जा रही है आंदियां ने मैं मैदान जंग वाल जा रही हाँ मैनू इंज करके इतलावा मिलिया ने। वो आंदा नहीं अम्मा ये खबर गलत है ये इतला गलत है। हाँ उस मैदान जंग दे अंदर तेरे बेटे नू शहीद कर दिता गया। ये माई इन्ना लीला पढ़ती पढ़ती अगे बढ़ती जा रही है अगे एक फेर मिलन वाला मिलदा अम्मा किधर जा रही है आंदियां ने मैनू ए खबरां मिलियां ने। मेरे तक ए इतला पहुंची है कि आका अली सलाम नू शहीद कर दिता गया। वो आंदा अम्मा आका अली सलातु वस्सलाम जख्मी जरूर ने मगर आका बकायदे हयात ने। हाँ उस मैदान जंग दे अंदर तेरे भरा नू भी शहीद कर दिता गया। आंदी है वे लोगो मैनू तब तलक चैन नहीं जे आना जब
जब तलक मैं आका अली सलातु सलाम नू अपनिया अखां दे नाल जाकर गए जिंदा ते सलामत ना वेख लवांगी। ए माई मैदान उहद दे अंदर पहुंचदी है ते जा करके पुछदी है आंदी है वे लोगो मेरे पीरो मुर्शद अली सलातु सलाम किथे ने। दसन वाले दसिया अम्मा फलां जगह ते आका अली सलाम ने। आका दा चेहरा जख्मी जरूर है मगर आका बकायदे हयात ने। ए जा करके जिस वेले मेरे आका अली सलाम नूं वेंदी है ते जुबान तो एक कलमा आंदी है अल्लाह जुल जलाल दी कसम है जे मेरे कोलो लखा मन सोना होए ते मैं लिख करके ले जावा। जा करके आंदी है कुल्लु मुसीबतिन बादा का जलालू। ए सोनिया जे तू जिंदा है मेरा खामद भी मेरा बाप भी मेरा बेटा भी मेरा भरा भी। सोनिया जे तू जिंदा है ये सारे शहीद हो गए ने मैनू बाकी किसे दा गामी कोई नहीं। ए ओ लोग ने जिन्होंने इस आयत की तफसीर बन करके विखाया औरत जात है पुत्र शहीद हो गया भाई शहीद हो गया खामद शहीद हो गया बाप शहीद हो गया मगर इन्हें कोई उत्थे पिट्टा कुट्टी नहीं की मातम नहीं किया अपना गिरे बान चाक नहीं किया। वो पता है चलिया शहीदां दे उत्ते मातम नहीं जे किया जाता वह शहीदां नू पिटिया नहीं जाता। वो शहीद जेड़ा हुंदा वो ते बहादरी दी दास्तान रकम करके टुर जांदा। वो ते दुनिया तो बड़ा उच्चा जनाब मुकाम ले करके दुनिया तो टुर जांदा। ते अल्लाह ताला की ऐलान कर रहे ने अल्लाह फरमांदे ने इन्नल्लाहस्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्नलहुमुल जन्ना يُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَيَقْتُلُونَ وَيُقْتَلُونَ وَعْدًا عَلَيْهِ حَقًّا فِي التَّوْرَاةِ وَالْإِنْجِيلِ وَالْقُرْآنِ وَمَنْ أَوْفَى بِعَهْدِهِ مِنَ اللَّهِ فَاسْتَبْشِرُوا तबशिरू भी बैकुम लजी बाया तुम भी वजालिका हुअल फौजुल अजीम। अल्लाह फरमांदे ने ओ दुनिया दियो लोगो मैं रब ने एक सौदा कर लिया। अल्लाह जी की सौदा कर लिया असी ते दुनिया ते रह के एक दूसरे दे नाल तिजारत करने आ लैन देन करने आ। अल्लाह फरमांदे ने ओ लोगो मैं भी सौदा कर लिया अल्लाह की ना दे नाल कर लिया। फरमाया मिनल मुमिनीन मैं रब ने ईमान वाले लोगां दे नाल सौदा कर लिया। अनफुसहुम व अमवालहुम मैं रब ने उन्हां दियां जानां दे बदले उन्हां दे मालां दे बदले मैं रब ने सौदा कर लिया। अल्लाह जी की सौदा कर लिया। अगर कोई तुहाडे रस्ते दे अंदर अपनी जान पेश करदा है कोई तुहाडे रस्ते दे अंदर अपना खून बहा देंदा है या अपना माल पेश कर देंदा है अल्लाह उन्हों बदले दे अंदर की मिलेगा। अल्लाह फरमांदे ने भी अन्ना लहुमुल जन्ना मैं रब ने उन्हां लोगां दे नाल जन्नत दे बदले उन्हां दियां जानां ते मालां दा मैं रब ने सौदा कर लिया। युकातिलूना फी सबीलिल्लाही फयक्तुलूना वयुक्तलून वादन अलैहि हक्कन फित तौराती वल इंजीली वल कुरान। अल्लाह फरमांदे ने ओ लोग मेरे रस्ते दे अंदर ओ लोग जिहाद करदे ने ओ लोग मारदे भी ने ते ओ लोग शहीद भी हो जांदे ने। उन्हां लोगां दे नाल अल्लाह ताला ने सौदा कर लिया। आ जरा अगे चलना मैं तेनू विखाना चाहना जगां दे पीर रब दे हबीब जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
मेरे आका अलैहि सलातु व सलाम अल्लाह ने उधरों हुक्म दे दिता, ए मेरे महबूबा वक्त आ गया अल्लाह दे रस्ते दे अंदर निकल पवो। ते मेरे आका अलैहि सलातु व सलाम अपने सहाबा नू लै करके मैदाने बदर दे अंदर पहुंचे ने। ओ लोगो, सिर्फ 313 सहाबाए किराम जिन्हां दे अंदर बूढ़े सफेद दाड़ियां वाले भी मौजूद ने, जिन्हां दे अंदर 13, 14, 15 साल दे बच्चे भी मौजूद ने। अज अफसोस दी गल, किते बर्मा दे अंदर, किते कश्मीर दे अंदर, किते जनाब चिचनिया फिलस्तीन दे अंदर मुसलमाना दा खून जेड़ा बहाया जा रहा है, मगर मुसलमान बेबस ते बेकस नजर आ रहा है। ओ अफसोस की गल के 34 मुल्कां दा इतिहाद होए और मुसलमाना दियां बेटियां दे सरां तों आंचल खिंच ले जान, कश्मीर दे अंदर मुसलमाना दियां बहु बेटियां दियां इज्जतां नूं तार तार कर दिता जाए, उन्हां जवानां दे सीनियां दे अंदर बुलट उतार दितियां जान। ओ लोगो, मैं अज एक बात समझानी चाहना कि जेड़ा ईमान वाला होया करदा है, ओ मुसलमान मोमिन दी जिंदगी कैसी होया करदी है। अल्लाह जुल जलाल दी कसम है, जिस वक्त असां लोगों ने जिहाद नूं छड़ दिता, अल्लाह ने जिल्लत और रुसवाई साडा मुकद्दर कर दी। आ वेख लै, मेरे आका अली सलाम सिर्फ 313 सहाबा किराम नूं लै करके निकले ने, ते मदीने दे अंदर दो बच्चे ने, एक दी उम्र जिहड़ी है 14-15 साल है, एक दी जरा उस तो 2 साल ज्यादा है। ते ए बच्चे अपने घर दे अंदर आउंदे ने, आ करके वेंदे ने, इन्हां दी मां जिहड़ी है बह करके रो रही है। आंदे ने, अम्मा की गल है, क्यों रो रही है? आंदी है, मेरे पुत्रो, मैनू इस बात का पता चलिया कि जगां दे पीर अली सलाम ने जिहाद ते जान दा ऐलान कर दिता है, ते मेरा दिल ये करदा कि तुसी अगर वड्डे हुंदे, जवान हुंदे, ते मैं तुहानू भी मैदान जंग दे अंदर टोर देंदी। ए बच्चे जिस वक्त गल सुनदे ने, ते सुन करके ये जल्दी दे नाल मैदान दे वल दौड़ लगांदे ने। ते मेरे आका अली सलातु व सलाम तशरीफ फरमान है, ते आ करके आंदे ने, सोने साडा भी दिल करदा है असां वी मैदान जंग दे अंदर जाना है। ते मेरे आका अली सलाम ने उन्हां विचों जिहड़ा बड़ा है उहनूं इजाजत दे दित्ती कि तू मैदान जंग दे अंदर जा सकना है, जिहड़ा छोटा है। मेरे आका फरमांदे ने, तू हले छोटा है, तू मैदान जंग दे अंदर नहीं जा सकदा। ये सुन करके परेशान हो जांदा है, आंदा है, सुनिया इनू तो इजाजत दे दीती जे, ये तो मैदान जंग दे अंदर टुर जाएगा, तो मैं मां जा करके केड़ा मूँह विखावांगा। सोनिया, मैनू भी मैदान जंग दे अंदर जान की इजाजत दो, मेरे आका इजाजत नहीं दे रहे। आंदा, सोनिया, जे इजाजत नहीं देंदे ते फिर इंज करो ना, मैनू इजाजत दे दीती है, एदी ते मेरी कुश्ती करवा लो, वेख लो अगर मैं जित गया, सोनिया, फिर ते मैनू जान की इजाजत दे दोगे के नहीं? मेरे आका फरमांदे ने, हाँ इजाजत दे देंगा। ये इंज करके टुरद, अपने भरा नू जा करके फड़द, आंदा, मां जमिया वीरा, तेनू ते इजाजत मिल गई ने, तू ते मैदान जंग दे अंदर टुर जाना है, असी दोवें कुश्ती करने, तू जोर ना लगाई, जोर मैनू ज्यादा लान दई, मैं तेनू गिरा लवांगा, ते फिर मैं भी मैदान जंग दे अंदर टुर जावांगा। ये जिहड़ा छोटा बच्चा है, इन्हें बड़े नू गिरा लिया, ते आंदा, या नबी अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सोनिया, वेखो मैनू गिरा लिया जे, हुण ते मैनू मैदान जंग दे अंदर लै जाओ। मेरे आका फरमांदे ने, हाँ बच्चे आ इजाजत है। मेरे आका मैदान जंग दे अंदर पहुँचते ने, उधरों एक सहाबी हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह ताला अन्हो, ये भी मैदान जंग दे अंदर ने, सफा बन चुकी ने, ते हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते ने,
आंदे ने दुनिया दियो लोगो, मैं जिस वक्त अपने सज्जे खब्बे नज़र दौड़ाई वेखिया एक बच्चा जेड़ा 14-15 साल दा, एक सिर्फ 16-17 साल दा। आंदे ने मेरे दिल दी अंदर एक गल आई, अज दुश्मन दे नाल पहली लड़ाई है, दुश्मन जेड़ा बड़ी ताकत दे नाल आया, ये सिर्फ 313 ने, उधरों 1000 की तादाद के अंदर काफर आए ने। आंदे ने मैं अपने दिल के अंदर सोचिया, अज मेरे सज्जे खब्बे कोई जरी कवि पहलवान होंदे, कोई बड़ी ताकत हिम्मत वाले लोग मौजूद होंदे। आंदे ने मैं अजे यही सोच रहा वा, मेरे दिल के अंदर एक गल आ रही है, तो उधरों एक बच्चा जेड़ा मैनू मेरी कमीज तो फड़ करके खिंचद, आंदा चाचा जी मैनू ये तो दसो इन्ना कुफार दे अंदर अबू जहल केड़ा। आंदे ने मैं जरा उहदी गल सुनना वा, उधरों दूसरा बच्चा मेरी कमीज का पल्लू फड़ करके खिंचद, आंदा चाचा जी दसो तो सही इन्हां दे विच अबू जहल कौन है। आंदे ने मैं पूछिया, ओ पुत्रो तुहाडी अबू जहल दे नाल की लड़ाई है, और तुसा अबू जहल नूं की कहना है। ते उन्हां बच्चियां ने जिहड़ा जवाब दिता, बड़ा प्यारा जवाब दिता, आंदे ने चाचा जी ना इन्हें साड़ी मां मारी है, ना इन्हें साड़ा बाप मारे है, सानू ते जम्मन वाली मां दे कोलो पता चले है, ये साड़े आका अली सलातु सलाम नू गालियां देंदा है, ये आका दे बारे सकीन अल्फाज इस्तेमाल करदा है, ये आका दे बारे प्रोपोगंडे करदा है। ते आंदे की ने, आंदे ने मर जाएंगे या मारेंगे ए नारी को, की आंदे ने बच्चे, मर जाएंगे या मारेंगे ए नारी को, सुना है कि गालियां देता है महबूब बारी को। ते हजरत अब्दुल रहमान फरमांदे ने, ओ बचियो तुहानू मौत दे कोलो डर नहीं जे हुंदा। ते आंदे ने, आंदे ने गुलामाने मुहम्मद सर कटाने से नहीं डरते, गुलामाने मुहम्मद सर कटाने से नहीं डरते, ये सर रह जाए या कट जाए परवाह नहीं करते। आंदे ने मैं वेखिया कि उधरों अबू जहल अपने घोड़े ते चढ़े आ रहे हैं जे। आंदे ने मैं आखिया, बचियो वो सामने अबू जहल आ रहे हैं। आंदे ने अल्लाह जुल जलाल दी कसम है, ये दोवें बच्चे जड़े ने नठ दे दौड़ दे शहबाजा शहीना वांगू। अबू जहल दे ए जनाब घोड़े दे उत्ते मौजूद है, जा करके हमलावर होए ने, इंज करके मैदान जंग दे विचों मिट्टी उड रही है, पता नहीं चल रहा कौन किदे उत्ते गालब आ गया। आंदे ने जिस वक्त मिट्टी थमदी है, थोड़ा जिहा गर्दो गुबार थमदा है, ते पता की पिया चलदा है, अबू जहल दे घोड़े दियां लत्तां कटियां ने, ते ए बच्चे अबू जहल दे सीने उत्ते चढ़े ने, इन्हां नूं जमीन दे उत्ते लिटाया। ते उधरों अबू जहल दा पुत्र इकरमा जेड़ा, इन्हें अजे इस्लाम कबूल नहीं किया, ये आ करके जनाब जेड़ा छोटा बच्चा मुअव्वज़ है उहदे कंधे दे उत्ते आ करके तलवार दा वार करदा है, इहदा बाजू इहदे जिसम नालों कट जांदा है, मगर अलैदा नहीं जे हुंदा। ये बच्चा मैदान जंग दे अंदर कदी अगे कदी पिछे कदी सज्जे कदी खब्बे मैदान जंग दे अंदर लड़ रहा है। एक वक्त ओ भी आउंदा, इहदा बाजू जिहड़ा इहदे रस्ते दे अंदर रुकावट बनन लग जांदा, ये बच्चा की करदा, अपने बाजू नूं अपने पैर दे थल्ले रखदा, ते रख करके जोर दे नाल झटका मारदा, अपने बाजू नूं अपने जिसम नालों जुदा कर देंदा। आंदा जिहड़ा बाजू मैदान जंग दे अंदर लड़न लग्या पैगंबर अली सलातु सलाम दी नमूस दे वास्ते रुकावट बनेगा, जिहड़ा बाजू मेरा मैदान जंग दे अंदर रुकावट बनेगा, मैं उस बाजू नूं अपने जिस्म नालों अलैदा कर देंगा।
लोग ने जिन्हों लोगों ने इस आयत की तफसीर बन करके विखाया कुन इनका न आबा उगुम व अबना अवगुम व इखवा अनुगुम व अजवा अजुगुम व अशीरतुगुम व अम व अलुनिक तरफ तुमुहा व तिजारतुम तक शउन कसादहा। ओ दुनिया कायनात दे लोगो मैनू तो याद आया जगां दे पीर रब दे हबीब जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे आका मैदान उहद दे अंदर मौजूद ने ते मेरे आका लई सलाम फरमांदे ने। केड़ा बंदा है जिहड़ा अज रात मेरे खैमे ते पहरा देवेगा, केड़ा बंदा है, केड़ा सहाबी है, अजे कोई सहाबी नहीं उठिया। हजरत ज़ियाद बिन सकन रजी अल्लाह तआला हो खड़े होए आंदे ने सुनिया मैं तुहाडे खैमे ते पैरा देवांगा ते मेरे आका अली सलाम दी जिस वक्त नज़र उठती है मेरे आका फरमांदे ने ओ ज़ियाद तू ते पतले जे दुबले जिसम वाला बंदा ओ ज़ियाद तू कमज़ोर है तू थले बह जा। मेरे आका फिर दूसरी दफा ऐलान करते ने मेरे आका फरमाते ने केड़ा बंदा जेड़ा मेरे खैमे की हिफाजत करेगा। फिर हजरत ज़ियाद रजी अल्लाह तआला अन्हु खड़े होए मेरे आका बेंदे ने ते मेरे आका फरमाते ने ज़ियाद तू थले बह जा, ओ तू कमजोर बंदा इत्थे जरा कोई ताकतवर बंदा चाहिए। हजरत ज़ियाद रजी अल्लाह तआला अन्हु बह गए, जिद तो कर नहीं सन सकते क्योंकि जुबान आका लई सलाम दी सी। मेरे आका ने तीसरी दफा फिर ऐलान किया मेरे आका फरमाते ने केड़ा बंदा जेड़ा मेरे खैमे दियाँ हिफाजतां करेगा मेरे खैमे ते चौकीदारी करेगा। फिर हजरत ज़ियाद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खड़े होए आंदे ने सोने मैं तुहाडे खैमे ते पहरा देवांगा मैं तुहाडे खैमे दियां हिफाजतां करांगा। या नबी अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोनिया जब तलक मेरे जिंद दे अंदर जान रहेगी सोनिया मेरे जिसम दे विच मेरा एक एक साह बाकी रहेगा तब तलक मैं तुहाडे खैमे दियां हिफाजतां करांगा। ते मेरे आका अली सलाम फरमांदे ने ठीक है ज़ैद तू ही मेरे खैमे ते पैरा देवेंगा। हजरत ज़ियाद बिन सकन रजी अल्लाह तआला नहो मेरे आका दे खैमे ते पैरेदारियां कर रहे ने। उधरों जिस वक्त दुश्मन हमला आवर होया ते हजरत ज़ियाद बिन सकन रजी अल्लाह तआला नहो मेरे आका दे खैमे दियां हिफाजतां कर रहे ने। उधरों एक तीर आंदा आ करके हजरत ज़ियाद बिन सकन रजी अल्लाह तआला नहो दे जिसम दे दरा करके पैवस्त हो जाता है। हत्ता के दो तीर आए, दस तीर आए, भी तीर आए, तरी चाली पचास सठ सत्तर ते बहत्तर तीर आए आ करके हजरत ज़ैद जिसम के अंदर पैवस्त हो गए। हजरत ज़ैद रजी अल्लाह तआला अन्हु हजरत ज़ियाद जमीन ते गिरते ने। उधरों मेरे आका अली सलाम दे सहाबा ने वेखिया आ करके हजरत ज़ियाद नू चुकिया ते चुक करके खैमे दे अंदर ले जाने की कोशिश करते ने। हजरत ज़ियाद बिन सकन रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते ने आंदे ने मेरे ओ यारो मैनू खैमे दे अंदर ना खड़िया जे मैं आका अली सलाम दे नाल वादा करके आया सोने जब तलक जान रहेगी मैं तब तलक तुहाडे खैमे की हिफाजत करांगा ते आंदे ने मैनू इत्थे ही छड़ दे ओ मैनू इत्थे ही खड़ा कर दे ओ। सहाबाए किराम ने गल मन लई ते बात मन कर गए किसे चीज दे सहारे दे नाल हजरत ज़ियाद बिन सकन रजी अल्लाह तआला अन्हु खड़िया कर दिता। उधरों फिर जिसम वालों तीर आ रहे ने हत्ता के हजरत ज़ियाद बिन सकन रजी अल्लाह तआला अन्हु दे जिसम दे अंदर
80 तीर लगे, 90 लगे, 92 तीर हजरत ज़ियाद बिन सकंद दे जिस्म विच पैवस्त हो गए। उधरों हजरत ज़ियाद जमीन दे उत्ते गिरदे ने, ते जमीन दे उत्ते जिस वक्त गिरे मेरे आका अली सलाम दे सहाबा आए, उन्होंने आ करके हजरत ज़ियाद नू उठाया, ते उठा करके खैमे दे अंदर लै करके गए, ते मेरे आका खैमे दे अंदर मौजूद ने, ते मेरे आका अली सलाम ने इंज करके अपनी गोद दे अंदर हजरत ज़ियाद बिन सकंद दा सर रख लिया, ते मेरे आका अली सलातु सलाम हजरत ज़ियाद वल वेंदे जा रहे ने, ते हजरत ज़ियाद मेरे आका दे वल वेख रहे ने, ते मेरे आका अली सलातु सलाम ने मेरे आका ने अपने हाथ मुबारक दे नाल हजरत ज़ियाद दियां अखां बंद कर दितियां कि ज़ियाद अपने जिस्म ते जख्म वेखेगा परेशान हो जाएगा, ज़ियाद होर ज़्यादा परेशान हो जाएगा। हजरत ज़ियाद रज़ी अल्लाहु ताला नो जिस वक्त मेरे आका ने अखां बंद कीतियां ते फरमांदे ने सोनिया ना ना इंज ते ना करो, सोनिया मेरियां अखां ते बंद ना करो। मेरे आका फरमांदे ने ज़ियाद की गल है, जिसम ते जख्म ज़्यादा ने, ओ ज़ियाद मैं इस वास्ते अखां बंद कर दितियां ने। जेड़ा जवाब हजरत ज़ियाद ने दिता अल्लाह जुल जलाल दी कसम है आपे ज़र ना लिखण दे काबिल है। आंदे ने सोने हुण ते ओ वक्त आ चुके है, मेरा दिल पिया करदा है मैं तुहाडे चेहरे वल वेंदा रवां, ते मेरी रूह जिस वक्त कबज हो जाए मैं रब दी बारगाह दे अंदर जा करके मैं रब नूं ए कह दियां। अल्लाह फरमानो ज़ियाद दुनिया ते की करदा है, कोई बंदा एक गल आखेगा अल्लाह मैं तेरे रस्ते दे अंदर जिहाद करदा आया, कोई आखेगा अल्लाह मैं अपना गला कटवा करके आया। अल्लाह जिस वक्त मेरे को सवाल करंगे ओ ज़ियाद दुनिया ते की करदा है, मैं रब नू कह देंगा अल्लाह मैं दुनिया दे उते तेरे पैगंबर दा दीदार करदा हां। ए ओ लोग ने जिन्होंने इस आयत दी तफसीर बन करके विखाया, जिन्होंने इस्लाम वास्ते अपनियां शहादतां पेश कीतियां ने, जिन्होंने दीन इस्लाम वास्ते अपनिया कुर्बानियां पेश कीतियां ने, जे अजे नहीं समझे ते तेनू समझाना चाहना। ये भी मेरे आका अली सलातु सलाम दा सहाबी है, इहदा नाम है हजरत हंजला रजी अल्लाह ताला अन्हो। इन्हां दी शादी हुई है, ते शादी होने दे बाद उधरों मेरे आका अली सलाम ने ऐलान कीता, मेरे आका फरमांदे ने ओ मुसलमानो मैदान जंग वास्ते निकल पवो, अल्लाह दा हुक्म आ गया। ते हजरत हंजला रजी अल्लाह ताला अन्हो अज शादी दा पहला दिन हुजरा उरूसी दे अंदर तशरीफ फरमा ने, ते अपनी बीवी नू आंदे ने मेरी ये बीवी है, तेरी मुहब्बत अपनी जगह, तेरा प्यार अपनी जगह, मगर तेरी मुहब्बत अल्लाह दी मुहब्बत और रसूलुल्लाह दी मुहब्बत ते गालब नहीं आ सकती। मैदान जिहाद दी अंदर निकलन दा वक्त आया, ते मैं मैदान जिहाद दी अंदर टुर चला हूँ, अजे मैं तेरे नाल जिंदगी गुजारन दे कोई जाबते तय नहीं कीते, अजे मैं तेरे नाल कोई गल्ला नहीं जे कीतियां, ते मैं अगर शहीद हो गया ते रब दी जन्नत विच मुलाकात होएगी, अगर मैं वापस आ गया ते फिर मैं आ जिंदा बच गया ते आ करके मिल पवांगा। ये मैदान जंग दे अंदर पहुँचे, ते मैदान जंग दे अंदर लड़दियाँ एक वक्त ओ भी आया, हजरत हंजला रजी अल्लाह ताला अन्हो शहादत दे मरतबे ते फायज हो गए, ते मेरे आका अली सलातु सलाम जिस वक्त जंग थम दी है, मेरे आका अली सलातु सलाम जा करके पता कर रहे ने कि केड़ा शहीद हो गया केड़ा बच गया। उधरों एक बीबी मैदान जंग दे वल आ रही है, चलती चलती मैदान जंग दे अंदर पहुँचती है, ते जा करके पुछदी है आंदी है वे लोगो
तुहाडे पीर मुर्शद अली सलातो सलाम किथे ने, ए पुछदे ने बीबी की गल आंदियां ने मैं तुहाडे नाल कोई गल नहीं जे करनी, मैनू अपने आका दा पता दसो। दसन वाले दसिया अम्मा फलां जगह ते आका अली सलातो सलाम ने मेरे आका कोल पहुंचियां ते आ करके आंदियां ने आंदियां ने मेरे खामत दा पता कीता जाए ते मेरे आका अली सलातो सलाम नू दसन वाले दसदे ने सोनिया हजरत हंजला ते शहीद हो चुके ने, फलां पत्थर दी ओट दे विच उहनां दी लाश पई होई है। ते मेरे आका अली सलातो सलाम फरमांदे ने ए मेरे सहाबा जरा हंजला दा जिसम जिहड़ा उहनू मेरे कोलों लियांदा जाए। ते हजरत हंजला दी बीवी आंदी है, आंदी है सोनिया मेरी एक गल सुन लवो, मैनू इस गल दा पता है शहीदां नू गुसल नहीं दिता जांदा मगर जेड़ा मेरा खामद है ओदे उत्ते गुसल फर्ज है। सोनिया गुसले जनाबत ओदे उत्ते फर्ज है ते मेरे खामद नू गुसल दे दे आजे। मेरे आका फरमांदे ने ए मेरे सहाबा जरा जाओ ना, जा करके हंजला नू तलाश करके लै करके आओ। जिस वक्त तलाश करके लै करके आए ओ लोगो अल्लाह जुल जलाल दी कसम है मेरे आका फरमांदे ने ए हंजला दी ए बीवी है, हंजला नू गुसल देन दी जरूरत कोई नहीं। हंजला दियां जुल्फां दे विचों पानी दे कतरे डिग रहे ने, जिवें किसे बंदे ने हुने ही गुसल कीता, जिवें कोई बंदा हुने ही नहा करके फारग होया। मेरे आका फरमांदे ने ए हंजला दी ए बीवी है, हंजला नू गुसल देन दी जरूरत कोई नहीं। हंजला नू आसमान दे नूरी फरिश्तियां ने आप आ करके गुसल दे दिता। ए ओ लोग ने जिन्हां ने अल्लाह दे रस्ते दे अंदर अपनियां बीवियां नू नहीं वेखिया, अल्लाह दे रस्ते दे अंदर अपने वालदैन नू नहीं वेखिया, अल्लाह दे रस्ते दे अंदर अपना कुंबा कबीला बरादरी नहीं वेखिया। और लोगो मैं ते ए वी गल करना चाहना, इन्हां लोगां ने अल्लाह दे रस्ते दे अंदर अपनी औलाद नू वी नहीं वेखिया। अगर बेटा है ते ओहदी वी मुहब्बत जिहड़ी है ओह गालब नहीं आई, अज साडा ही ईमान कमजोर जोर हो गया है। जनाब शादी का मौका होए ते पुत्र आखे अब्बा जी मेहंदी जेड़ी है वह जरूर ले आनी है, ठीक है पुत्र असी भावे आले सुन्नत आ भावे आले हदीस हाँ, ठीक है पता है कि यह काम सही नहीं, मगर मौलवी साहब की करिए साडा पुत्र नहीं मनता। इको एक पुत्र है यही खुशी का मौका, और ना ना बेटे दी मुहब्बत जड़ी है गालब नहीं आनी चाहिए। आ जरा मैं तेरे सामने मिसाल पेश करना और ये बात अपने दिलो दिमाग दियां तख्तियां ते मुनक्किस करके ले जाई। एक दिन दा वक्त है, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो अपने घर के अंदर तशरीफ फरमा ने, खाना खा रहे ने ते नाल इन्हां दा बेटा भी बैठा है। ते आंदे ने अब्बा जी मैदान जंग दे अंदर, बदर दे मैदान दे अंदर, बदर दी जंग एक ऐसी जंग सी अगर बाप उधर है ते बेटा इधर, अगर बेटा इधर है ते बाप उधर, एक रिश्तेदार उधर एक रिश्तेदार उधर। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो ए मेरे आका अली सलाम दे वल्लो मुसलमाना दे वल्लो जंग लड़न आए ने, इन्हां दा बेटा जेड़ा कुफार वल्लो लड़न आया ते अज इस्लाम कबूल बेटा कर चुके है ते दस्तरखान दे उत्ते बैठे ने ते बह कर गए आंदे ने मेरे अब्बा जी मैदान ने जंग दे अंदर तुसी कई वार मेरी तलवार दी जद दे अंदर आए मगर मैं तुहानू अपना बाप समझ करके मुआफ कर देंदा रहा। यानी मैं अंज तलवार चुकी है, जिस वक्त चलान लगा मैनू सामने तुहाडा चेहरा नजर आया मैं अपना बाप समझ के तुहानू मुआफ कर दिता। ते जेड़ा जवाब हजरत सिद्दीक ने दिता आंदे ने ओ मेरे आ पुत्रा गल सुन लै, तू ते अपनी तलवार रोक लई मैदान जंग दे अंदर, अगर तू एक बार भी मेरी तलवार दी जद दे अंदर आ जांदा ते मैं तेनू
कदी भी अपना बेटा समझ करके मुआफ ना करदा, बल्कि पैगंबर दा गुस्ताख समझ के तेरी गर्दन तेरे तन नालों जुदा कर देंदा। ओ बेटा तेरी मुहब्बत जेड़ी है मैदान जंग दे अंदर मेरे उते गालब ना आउंदी। ओ लोगो अफसोस दी गल एवे आज जनाब उस पैगंबर दे खाके गैर मुल्कां दे अंदर बनाए जान मगर साडे हुकमरान दी बेहिसी ए उते गल जेड़ी है ओ भी करनी गवारा ना करन। अल्लाह जुल जलाल दी कसम है आखिरी गल करके अपनी बात नू खत्म करना। ओ मेरे पैगंबर दे सहाबा जिन्होंने मेरे आका ली सलातु सलाम दी मेरे आका दी बात दे कोलो मेरे आका दे नाम ते अपनियां जाना कुर्बान कर दी दिया। हजरत खुबैब रजी अल्लाह ताला अन्हो इन्हां नू जिस वक्त काफरा ने कैद कर लिया कैद करके लै गए ते ले जा करके आंदे ने एक कमरे दे अंदर बंद कर दिता। चंद दिन तक खाना पानी देंदे रहे। एक दिन बह करके सोचते ने आते ने असी किड्डे पागल हाँ अपने बाप के कातल नूं खाना भी देने आ पानी भी देने आ अज दे बाद इहदा खाना पानी बंद कर दिओ इहनूं खाना पानी नहीं जे देना। हजरत खुबैब रजी अल्लाह ताला अन्हो कमरे के अंदर मौजूद ने उधरों एक काफर हारस की बेटी जा करके कमरे विचों सुराख थानी वेंदी है आंदी है कि बड़े दिन हो गए ने असी अपने बाप दे कातल नू ना खाना दिता है ना पानी दिता है वेखां ते सही जा करके भुखा तरिया आ जिहड़ा खत्म हो गया होएगा ये आ करके सुराख विचों वेंदी है। वो लोगो जिस वक्त इन्हें सुराख विचों वेखिया हजरत खुबैब रजी अल्लाह ताला अनहो दे कोल ओ खाने पए ने जिहड़े मदीने दे अंदर मिलदे ही कोई नहीं। ऐसे ऐसे फल पए ने जेड़े मदीने दे अंदर मिलदे ही कोई नहीं। ते एक वक्त आउंदा है हजरत खुबैब रजी अल्लाह ताला अन्हो एक दिन इन्हां काफरां दा एक बच्चा जेड़ा ये चलदा चलदा हजरत खुबैब दे कोलों आ करके बह जांदा है ते हजरत खुबैब रजी अल्लाह ताला अन्हो ने एक जनाब उस तरह मंगवाया अपने जरूरी बाल उतारन वास्ते। ते ये जेड़े लोग ने इन्हां जिस वक्त हजरत खुबैब नूं वेखिया इन्हां वेखिया कि साडे बच्चे नूं नुकसान ना पहुँचा दे इहदे कोलों तेजदार आला मौजूद है साडे बच्चे नूं नुकसान ना पहुँचा दे। ते हजरत खुबैब ने यह बात कर दी ओ दुनिया दे लोगो जिहड़ा साडा पैगंबर आया जिहड़ा साडा नबी आया उन्हें ते मैदान जिहाद दे अंदर भी मैदान जंग दे अंदर उन्हां बच्चियां नूं शहीद करन तो मना बच्चियां नूं कतल करन तो मना कर दिता है बजुर्गां नूं कतल करन तो मना कर दिता है औरतां नूं कतल करन तो मना कर दिता है। ये हजरत खुबैब रजी अल्लाह ताला अन्हो नूं सूली देण वास्ते तैयार हो जांदे ने आंदे ने खुबैब अज असां तैनूं सूली दे उत्ते लटका देना है। ते हजरत खुबैब रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमांदे ने आंदे ने मैनूं दो रकदा नमाज अदा कर लैण दित्तियां जान आंदे ने ठीक है नमाज अदा कर लै। हजरत खुबैब जल्दी दे नाल नमाज अदा करदे ने किते ए ना समझन मौत दे कोलो डर गया मौत दे कोलो चक गया। हजरत खुबैब ने जल्दी दे नाल नमाज अदा कीती ते नमाज अदा करके अपने आप नूं सूली ते लटकवाण वास्ते तैयार हो गए। उन्हां विचों एक बंदा आंदा आंदा ओ खुबैब अजे तेरे कोलो वक्त है ही अजे तेरे कोलो वेला है ही। ओ खुबैब सिर्फ अपनी जुबान तो इन्नी गल ही कह दे असी तेनू छड़ देने आ सिर्फ अपनी जुबान तो ये कह दे के काश अज मेरी जगह ते इत्थे मेरा नबी हुंदा ओ खुबैब तेनू आजाद कर देंगे रिहा कर देंगे सिर्फ इन्नी गल ही कह दे के अज किते मेरी जगह ते इत्थे मेरा पैगंबर हुंदा। ते हजरत खुबैब फरमांदे ने आंदे ने ओ बदबख्तो तुसी की समझदे हो ओ मैं खुबैब ते ए भी बर्दाश्त नहीं करदा तुसी ए आंदे हो कि सूली ते मेरा पैगंबर होए असी ते भी बर्दाश्त नहीं करदे साडे पैगंबर दे पैर दे अंदर कोई कंडा भी लग जाए। ते हजरत खुबैब नू
सूली ते लटकाया जा रहा है। उधरों कहन वाला एक गल बड़ी प्यारी कर गया, आंदा की है, आंदा जा सबा जा वंज मदीने ते देवी सनेहा मेरा मक्के वाले अज सूली दिता यार खुबैब जो तेरा इस जुर्म थी मिनू फाहे लामन क्यों तेरे संग लाइया क्यों मैं एक रब पुजेंदा एहो कुसूर खताइयां। हजरत खुबैब की फरमांदे ने, नाम तेरे तो ऐ महबूबा लाको वे जिंदवारा कुतरा कुतरा अकतरन मेरा ओ कुतरा कुतरा अकतरन मेरा। ओ लोगो अज असी दुनिया ते रह करके थोड़ी जिनी अजमैश आ जाए असी परेशान हो जाने हैं। जनाब असी जे बड़े अपने आप नु मुसलमान कहलवान वाले डगमगा जाने हैं, लेकिन मेरे आका अली सलातु वस्सलाम दे सहाबा ने इस आयत दी तफसीर बन करके वखाया हर हर मुकाम दे उते। मेरे आका अली सलातु वस्सलाम ने किते बदर दे अंदर किते ओहद दे अंदर किते किसे मैदान दे अंदर मेरे आका अली सलातु वस्सलाम ने बिना दरेग अपनिया जाना नू कुर्बान कर दिता। और अज भी ए जनाब इंडिया मुसलमाना नू पाकिस्तान नू ए गिदड़ पपगियां लगा रहे है। मैं एक गल करनी चाहना, अल्लाह सुन जलाल दी कसम है, अगर आज भी किसे ने पाकिस्तान दे वल बुरी नजर दे नाल वेखेया मुसलमान सफ बसफ हो करके यकजान हो करके पाक फौज दे शाना बशाना इंशाअल्लाहुर रहमान इंडिया दे इवाना नल टुकरा जानगे और इस्लाम दा परचम लहरा देंगे। आज इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मुल्क पाकिस्तान दे अंदर ऐसे नौजवान मौजूद ने जेड़े रब की तौहीद तो ओदे पैगंबर की सुन्नत तो ओदे पैगंबर की नामूस तो कट मरन वाले ने। की होया? ठीक है अज साडे अंदर सहाबाई किराम जिया ईमान नहीं, मगर अलहमदुल्ला असी उन्हां सहाबा दे ही मनन वाले हाँ। और साडियां मावां ने सानू ओदे बाद मातम करना नहीं दसिया। और जेड़ा शहीद हुंदा है जेड़ा शहादत दे रुतबे दे फायज हुंदा है ओ ते एक बहादरी दी दास्तान रकम करके टुर जांदा है। यार जिंदा सोबत बाकी इन अल्फाज ते इत्तफाक करना खत्म करना। अल्लाह ताला मैनू और तुहानू अपने कुरान पैगंबर अली इस्लाम ते फरमान ते अमल दी तौफीक अता फरमाए। आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عقبت للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار مولا کریم اپنی توحید دی سمجھ عطا فرما اے میرے اللہ اپنے پیغمبر علیہ السلام دا پکا سچا تابع دار بنا اے میرے اللہ جڑے دکھی نے تمام دے دکھ دور فرما اے میرے مولا جڑے مصیبت زیادہ نے تمام دیا مصیبت دور فرما اے میرے اللہ جڑے لوگ تندرست نے تمام دیا تندرستیاں دور فرما اے میرے مولا پریشان حال لوگوں دیا پریشانیاں دور فرما اے میرے اللہ جڑے لوگ بیمار نے اپنی رحمت دے نال شفائے کاملا جلا عطا فرما اللہ بیماریاں تیرے والوں شفا ہوئی تو ہی دینا اللہ اپنی رحمت دے نال شفائے کاملا جلا عطا فرما
ला जड़े लोग अपने घर के अंदर लोग हॉस्पिटल के अंदर जिते किते भी बीमार ने अल्लाह अपनी रहमत के नाल शिफाए कामिला अजला अता फरमा ए मेरे अल्लाह जड़े मुवाहिद मुत्तबे सुन्नत लोग दुनिया तो जा चुके ने अल्लाह उन्होंने अगर गुनाह गलतियां है ने तर गुजर फरमा के जन्नत अल-फिरदौस दा दाखला नसीब फरमा ए मेरे अल्लाह जब तक जिंदा रखी सलाम ते रखी अल्लाह जब तक मौत है अपने राह में शहादत दी मौत अता फरमा ए मेरे अल्लाह ईमान ते गैरत वाली जिंदगी नसीब फरमा ए मेरे मौला जब तक जिंदा रखी सलाम ते रखी जब तक मौत है अपने राह में शहादत दी मौत अता फरमा ए मेरे अल्लाह जिवें इत्थे ही कटे अपनी जन्नत अल-फिरदौस दे अंदर इवें कटे फरमा ए मेरे अल्लाह जेड़े इस दर नूं आबाद करदे ने अल्लाह तू उन्हां दे घरां नूं आबाद फरमा ए मेरे मौला इस जगह नूं किताब सुन्नत दा अज़ीम मरकज बना अल्लाह इस जगह नूं किताब सुन्नत दा अज़ीम मरकज बना अल्लाह जेड़े इहदे नाल इत्माम करदे ने हिस्सा पाउंदे ने उन्हां दे घरां दे अंदर कारोबार दे अंदर मालो जान दे अंदर बरकतां नाज़िल फरमा ए मेरे अल्लाह शैतान ते वसवसियां कोलों महफूज फरमा ए मेरे मौला हासदा दे हसद दे कोलों महफूज फरमा ए मेरे अल्लाह शैतान दियां शरारतां दे कोलों महफूज फरमा ए मेरे मौला जिन्हां दी औलाद नहीं नेक मुरीना साले औलाद अता फरमा अल्लाह जिन्हां भैणां दे वीर नहीं नेक वीर अता फरमा ए मेरे अल्लाह मुल्के पाकिस्तान दियां हिफाजतां फरमा अल्लाह मुल्के पाकिस्तान नूं अंदरून बैरून दुश्मनां दे कोलों महफूज फरमा ए मेरे अल्लाह पाक फौज दियां मददां फरमा ए मेरे अल्लाह मुजाहिदीन नूं नुसरतां अता फरमा ए मेरे अल्लाह दुनिया दे अंदर जिते किते भी मुसलमान मजलूम ने अल्लाह उन्हां लोकां दी मदद फरमा ए मेरे अल्लाह मजलूम मुसलमानां दी मदद फरमा रब्बाना तकब्बल मिन्ना इन्नक अंतस समीउल अलीम तुब अलैना इन्नक अंतत तव्वाबुर रहीम वसल्लल्लाहु तआला अला रसूलिही कल्कि मुहम्मदिन वालिही वसहाबिही अजमईन।